दोस्तों, हमने कोविड जैसी महामारी देखी और शायद ही कोई ऐसा होगा जिसने कोविड के दौरान सुना ना हो कि फलाना मरीज को आईसीयू में भर्ती किया गया है और अब उस मरीज को वेंटिलेटर पर लिया गया है। मरीज को सांस की मशीन से सांस देने की ज़रूरत पड़ रही है और आपने यह भी शायद सुना हो कि वेंटिलेटर पर मरीज की स्थिति में सुधार नहीं हो पा रहा, तो डॉक्टर ने एक्मो नाम की मशीन की सलाह दी। तो इसके आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर वेंटिलेटर और एक्मो में क्या अंतर है, और मैं आपको यह भी बताऊंगा कि वेंटिलेटर की ज़रूरत कब पड़ती है और एक्मो नामक मशीन की ज़रूरत कब पड़ती है। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर देवांशु गुप्ता हमारे यूट्यूब चैनल डायडॉक हेल्थ पर आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जब भी किसी मरीज को आईसीयू में लिया जाता है तो कुछ मरीजों की बीमारी इतनी गंभीर हो जाती है कि उन्हें लाइफ सपोर्ट सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है, तब उन्हें वेंटिलेटर पर लिया जाता है। वेंटिलेटर में इस तरह का सिस्टम होता है जो फेफड़ों में हवा फूंकता है जिससे फेफड़े फूलते हैं। यानी वेंटिलेटर एक ऐसी मशीन है जो हमारे फेफड़ों का काम करती है, यानी हमारे खून से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालती है और ऑक्सीजन गैस उसमें डालती है। तो हम कह सकते हैं कि मरीज को वेंटिलेटर जैसी मशीन की ज़रूरत तब पड़ती है जब मरीज के फेफड़ों ने काम करना बंद कर दिया है या फेफड़े ठीक से काम नहीं कर पा रहे, यानी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस का जो एक्सचेंज है शरीर से वो पर्याप्त मात्रा में नहीं हो पा रहा है। तो ये हुआ आपका पहला कारण मरीज को वेंटिलेटर पर लेने का। इसके अलावा दूसरे कारणों में है जब मरीज के फेफड़ों में तकलीफ हो सकती है फेफड़ों की बीमारियों की वजह से, जैसे कि ARDS, COPD, लंग फाइब्रोसिस, निमोनिया, तब भी मरीज को वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है। इसके अलावा कोई भी ऐसी बीमारी जहां मरीज की हालत इतनी खराब हो गई है कि मरीज अपने शरीर से खराब गैस यानी कार्बन डाइऑक्साइड को नहीं निकाल पा रहा है और शरीर में खराब गैस एसिड बनाने लगती है, तो भी ऐसे मरीजों को वेंटिलेटर से सांस लेने की जरूरत पड़ती है। कई बार फेफड़ों को वैसे कोई बीमारी नहीं होती, पर दिल की बीमारी की वजह से फेफड़ों पर जोर पड़ता है और फेफड़ों में पानी भर जाता है और फेफड़े ठीक से काम नहीं कर पाते, तब भी मरीज को वेंटिलेटर पर लेना पड़ता है। इसके अलावा जब किसी बीमारी की वजह से मरीज के शरीर के दूसरे ज़रूरी अंग जैसे कि किडनी, लिवर आदि फेल होने लगते हैं, तो मरीज अपना नॉर्मल प्रेशर भी मेंटेन नहीं कर पाता है और मरीज को बीपी बढ़ाने की दवाई शुरू की जाती है। तब ऐसे में मरीज को वेंटिलेटर पर लेने की ज़रूरत पड़ती है ताकि मरीज के फेफड़ों को थोड़ा रेस्ट दिया जा सके, जिससे मरीज के शरीर पर ज़्यादा जोर ना पड़े। इसी तरह जब किसी मरीज का एक्सीडेंट होता है और सर में या ब्रेन में कोई चोट लगती है या मरीज को लकवा होता है, तब मरीज पूरी तरह होश में नहीं रह पाता और मस्तिष्क के सांस वाले केंद्र पर असर होता है, तो ऐसे में मरीज को वेंटिलेटर पर लेना पड़ता है। इस तरह का एक एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम है जिसे बोलते हैं एक्मो, जिसमें इस मशीन से मरीज का खून गुजरता है। इस खून से खराब कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकाल दी जाती है और ऑक्सीजन जैसी गैस ऐड कर दी जाती है। एक्मो का मेडिकल भाषा में फुल फॉर्म होता है एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल मेम्ब्रेन ऑक्सीजनेशन, जो आपको स्क्रीन पर दिखेगा। जहां वेंटिलेटर से सांस देने के लिए मरीज के मुंह से एक नली डाली जाती है जो सांस के रास्ते से होते हुए वेंटिलेटर और फेफड़ों को कनेक्ट करती है, जबकि एक्मो में शरीर की बड़ी नसों में वेन्स में बड़े पाइप नुमा कैनुला डाले जाते हैं जो एक्मो मशीन से कनेक्टेड रहते हैं और इस तरह शरीर का खून इन कैनुला से होते हुए एक्मो मशीन में जाता है और वहां से शुद्ध हुआ खून दूसरे पाइप से मरीज के शरीर में वापस आता है। एक्मो की मशीन में जो कैनुला या पाइप होते हैं वो मरीज के शरीर से खून लेकर जाते हैं एक्मो मशीन में। इस मशीन में होता है एक पंप जो खून के बहाव को बनाए रखता है और होता है ऑक्सीजनेटर जो ब्लड को ऑक्सीजनेट करने का काम करता है, यानी खून को ऑक्सीजन से भर देता है और CO2 को बाहर खींच लेता है। उसके बाद होते हैं रिटर्निंग कैनुला जो इस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को मरीज में वापस लेकर जाता है। क्योंकि हमारे शरीर से जब खून बाहर निकलता है तो वह खून का थक्का जमने लग जाता है, इसलिए एक्मो मशीन पर लिए हुए मरीजों को खून पतला करने की दवाई समय समय पर देनी पड़ती है। यानी एक्मो ऑक्सीजन को सीधा हमारे खून में ही ऐड कर देता है, जबकि वेंटिलेटर सिर्फ फेफड़ों की तरह काम करता है, यानी सांस के साथ फूलना, ऑक्सीजन अंदर लेना और सांस के साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालना।
वेंटिलेटर से सिर्फ मरीज के फेफड़ों को रेस्ट दिया जाता है, पर एक्मो में मरीज के फेफड़ों और हार्ट दोनों को रेस्ट दिया जा सकता है। तो इसलिए एक्मो की जरूरत तब पड़ती है जब मरीज के फेफड़ों को रेस्ट देने की जरूरत होती है, यानी फेफड़ों को बाईपास करने की जरूरत होती है। और ये होता है फेफड़ों की ऐसी बीमारियों में जहां फेफड़ों की बीमारियां ठीक तो हो सकती हैं, पर इसमें समय लग सकता है, जैसे कि ARDS, निमोनिया, लंग फाइब्रोसिस। या एक्मो की जरूरत उन लोगों में भी पड़ती है जब फेफड़े पूरी तरह खराब हो चुके हैं और आपको लंग ट्रांसप्लांट कराने की सलाह दी जाती है। तो जब तक नए फेफड़े काम नहीं करने लगते हैं, तब तक मरीज को एक्मो मशीन पर रखा जाता है। इसी तरह अगर मरीज का हार्ट फेल हो गया है और मरीज को हार्ट ट्रांसप्लांट की सलाह दी गई है, तो भी मरीज को तब तक एक्मो पर रखा जाता है जब तक नया हार्ट ट्रांसप्लांट नहीं हो जाता और ये नया हार्ट ठीक से काम करने नहीं लग जाता। एक्मो मशीन का रिजल्ट उन लोगों में भी बहुत अच्छा देखा गया है जो लोग सेल्फोज नाम का जहर खा लेते हैं। एक्मो पर मरीज को कुछ दिन तक, कुछ सप्ताह और कई बार कई महीनों तक भी रखने की जरूरत पड़ती है और ये सभी पेशेंट की बीमारी और उसकी कंडीशन पर डिपेंड करता है। दोस्तों, उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए लाभप्रद होगी। अगर आप वेंटिलेटर मशीन के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप ऊपर दिए गए वीडियो के लिंक को जरूर दें। उसके अलावा भारत के सर्वश्रेष्ठ चिकित्सकों से बात करने के लिए आप ऊपर दिए गए नंबरों पर कॉल करें या व्हाट्सएप करें। और हेल्थ और मेडिकल से रिलेटेड यूजफुल, ऑथेंटिक, रिलायबल इन्फॉर्मेशन के लिए कृपया हमारा यूट्यूब चैनल दैट ऑफ सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।